ये देखिए ये लकड़ी का टुकड़ा है और हम इसे फाड़ेंगे, हथियार द्वारा इसे हम फाड़ेंगे। और ये ठोका जा रहा है बहुत ही जोर से। इसे फाड़ने का सबसे आसान तरीका हम आपको बता रहे हैं, आपको ज़्यादा नहीं, बस 2 छेनी की जरूरत है। और ये देखिए बहुत ही अंदर तक चला गया है। अरे निकाला जा रहा है हथियार को। और आगे मारो यार, बहुत ही साउंड हो रहा है, देख सकते हैं। आप काम सही किया। और ये उल्टा के फाड़ रहे हैं। और ये चिरकुटवा जोश में आ गया है, चिरकुटवा फाड़ेगा लकड़ी। चिरकुटवा बहुत जोश में है, देखो अब ये चिरकुटवा है जो अपनी बुद्धि का प्रयोग कर रहे हैं। इस लकड़ी को फाड़ने में समझ जाओ कि एकदम तेल निकल गया है। पागदौड़ को संभाल लिया है, चिरकुटवा हार मान लिए। इधर दिखा दीजिए चिरकुट भाई और यादव। और ये आवाज़ सुन सकते हैं आप, चेक कर रहा है। बहुत ही मेहनत है। खींचो खींचो, अरे